Welcome to HH Kids Portal. अलमद्दा से आम, क्या है इसके दाम। अलिफ से अनार, बड़ा मजेदार। बे से बिल्ली, दूध पी जाती बिल्ली। पे से पलंग, लेटते इस पे संग। ते से तितली, फूलों में से निकली। टे से टमाटर, लाल लाल टमाटर। से समर, हाय मेरी कमर। जीम से जुराब, हो गए हैं अब खराब। चे से चूजा, पीले रंग का चूजा। हे से हौज, नहाओ इसमें रोज। खे से खरगोश, रहते हैं खामोश। दाल से दरख्त, हरा और सख्त। दाल से डॉक्टर, बीमारी भगाए डॉक्टर। जाल से जखीरा, गंदम का है जखीरा। रे से रेल, ना करो अब देर। अड़े से गुड़िया, कितनी प्यारी गुड़िया। रे से झालाबारी, ओलों की है बारिश सारी। सीन से साइकिल, हुज़ैफा की है साइकिल। शीन से शहद, कितना मीठा शहद। स्वाद से सोफा, नरम नरम होता। ज्वाद से ज़ईफ, बुजुर्ग होते शरीफ। त्वा से तोता, हर रंग में होता। ज्वा से ज़रूफ, चार हिस्से हरूफ। आइन से ऐनक, हिबा ने पहनी ऐनक। गईन से गुब्बारा, फट गया बेचारा। फे से फुआरा, पानी उड़ता सारा। काफ से कलम, हासिल करो इलम। काफ से केला, रोज खाओ केला। वाफ से गाय, घास खाती जाए। लाम से लीमू, खट्टे मीठे लीमू। मीम से मोर, ले गए दो चोर। नून से नारियल, कच्चे पक्के नारियल। वाव से वैगन, स्कूल ले जाती वैगन। हे से हाथी, हाथी मेरा साथी। ये से यक्का, अल्लाह बुला ले मक्का।